अस्सलामुअलैकुम। गाड़ी प्रिंस है और इस गाड़ी में मसला ये आया है कि गाड़ी आई थी ट्यूनिंग के लिए हमारे पास। इसके सिलेंडर काम नहीं कर रहे थे, प्लग्स वगैरह। तो हमने कहा नॉर्मली ट्यूनिंग वगैरह होगी। तो ये है कि मेहरान गाड़ी के ऊपर काफ़ी ट्यूनिंग की वीडियो भी है, तो हमने वीडियो बनाना ज़रूरत नहीं समझा। लेकिन अभी मसला चूँकि इसमें यह आया है कि इसके 2 सिलेंडर काम नहीं कर रहे। हमने कहा कॉइल या कोई ऐसी चीज़ होगी, इंजेक्टर या कोई ऐसी टैपेट वगैरह जाम होंगे इसके। तो मैंने कहा इसमें ना टैपेट इसके जाम है, इंजेक्टर भी प्रॉपर काम कर रहे हैं और इसके बाद कॉइल्स भी सही हैं। तो मैंने कहा वीडियो थोड़ी इंटरेस्टेड है तो आपके साथ भी शेयर करते चलें। तो सेल्फ लगाना ज़रा, हम इसकी कंप्रेशर टेस्टिंग कर रहे हैं। बस देखें, फर्स्ट सेल्फ में 150 अबव। रुक जाओ, सेकंड सिलेंडर में लगा लिए और अब सेल्फ लगाना। बस इससे ऊपर नहीं जा रही। 80 PSI, ठीक है। थर्ड सिलेंडर में लगा लिया, सेल्फ लगाना। बस सेम सेकंड का जो प्रेशर है, कंप्रेशर, वो और थर्ड का जो कंप्रेशर है वो दोनों सेम है, यानी कि इसके वॉल्व सही हैं। इसका जो मसला आया है वो गैस्केट क्रॉस का आया है, कंप्रेशर वीक का। तो हमने इसमें फाइनली ये डायग्नोस किया कि इसका हेड खोलेंगे तो आपके साथ भी शेयर करेंगे। और गाड़ी 2020 है। ये तो सारी फिटिंग खुल गई है तकरीबन, हेड के बोल्ट खोलने हैं। अभी हम लोग निकालने लगे हैं। ये हमारे जबुल्ला भाई ने निकाल लिया। निकालो ना भाई। ये देखें, ये गैस्केट निकली है इसकी और ये यहाँ से क्रॉस हो गई 2 सिलेंडर। ये सही है, बाकी ठीक है। और ये इसका हेड है, पलटो इसको। ये देख सकते हैं आप, यहाँ पे निशान बने हुए हैं। ये सही है, हेड की फेसिंग वगैरह सही है। भाई ये कि गैस्केट डल जाएगा। और ये आप देख सकते हैं टोटल मेहरान है, कोई इतने फ़र्क नहीं है। इसमें फ़र्क है तो बस ये जो इसका क्रेंक सेंसर है वो इसका फ्लाई व्हील की तरफ दे दिया गया है, ठीक है, क्योंकि उधर जगह नहीं है। बाकी केम सेंसर भी है इसके अंदर। और इसमें जो सेंसर है ये लगा दिया गया इसके अंदर। इसमें ये सेंसर लगा दिया गया, इनटेक एयर टेम्परेचर और मैनीफोल्ड एब्सोल्यूट प्रेशर सेंसर। तो दोनों ये काम कर रहा है जैसे सेंट्रो में होता है, ठीक है। बाकी ये एक्चुएटर है इसका, ISC TP सेंसर, बाकी सेम। ये तो हेड बिठा लिया है, फिटिंग हो रहे हैं हेड के बोल्टों की कसाई होगी, सामान्य। इसके माशाल्लाह इसमें कॉइल बड़े प्यारे लगे हुए, ये वाले खूबसूरत। में प्लग्स जो हैं वो 21 के ही लगते हैं, 21 नंबर के ही लगते हैं। इसके ऑयल के होल का ख्याल रख लेंगे, ठीक है। इसमें मेहरान वाली ही गैस्केट लग जाएगी, मेहरान की ही गैस्केट लग जाएगी। चलो हेड फिट करो। ये देखा होटल से घर निकला इतना। उधर ही जाके बैठ जाता, अली के पास अकेला बेचारा छोड़ा। बोले कि सेंसर खोलो, बेटा इसके सेंसर खोलना। और इसकी रेल की भी सफाई हो गई है और थ्रोटल भी नीट एंड क्लीन कर दिया है, देख सकते हैं।
हाँ स्टार्ट करो। माशाल्लाह गाड़ी कंप्लीट हो गई। देखो साउंड भी बहुत प्यारा है गाड़ी का। और बाकी कंप्यूटर से टेस्टिंग वेस्टिंग कर लेंगे।